Good morning student, my name is Nitin from Ambition School. Okay student, today's topic is sound of vowel A. Okay student, after learning 2-letter words, now I will teach you 3 letters word with the help of vowels A, E, I, O, U. Okay, we can make 3 letters word can be introduced with the help of CVC pattern. CVC pattern. Okay, C means consonant plus V means vowels plus consonant. Okay, let us start. We will take first vowel A. Okay, let us start. We will take first vowel A. Okay, now C A T. तो क्या बनेगा? कंसोनेंट C. क अ क ए ट. तो क्या बना? C A T कैट. C A T कैट. इसी तरह से र ए ट रेट. तो क्या बना? R A T रेट. ओके, नेक्स्ट है J A M एम. क्या बना? जैम. JAM जैम. ओके, नेक्स्ट B A T बैट. DAT बैट. ओके, नेक्स्ट नाउ MAT. क्या बना? MAT. तो क्या बना? मैट. MAT मैट. BAG. तो क्या बना? BAG बैग. ओके, नेक्स्ट है अब ये सिंग अलाउड. जैसे आप इसकी अकॉर्डिंग है 5 लाइन्स की राइम है. रैटी फैटी रैट. रैटी फैटी रैट वाज सिटिंग ऑन ए मैट. इट वाज वेटिंग फॉर ए कैट टू हैव ए नाइस चैट. ओके, ये छोटी सी राइम है 5 लाइन्स की, स्मॉल राइम है, इसको आप लर्न करोगे. ओके, नेक्स्ट है फोनिक ड्रिल. अब टू लेटर्स वर्ड आपको मैंने करवाया ना, उसकी अकॉर्डिंग अब ये है मेक ए 3 लेटर्स वर्ड. ओके, कंसोनेंट वाउल कंसोनेंट. अब जैसे AP क्या है? ऐप. अब 3 वर्ड से ग ए प. क्या बना? गैप. GAP गैप. ल ए प लैप. LAP लैप. M A P मैप. MAP मैप. N A P नैप. NAP नैप. T का क्या बनेगा? फोनिक ट. T A P. क्या बना? टैप. TAP टैप. नेक्स्ट है AD D एड. इस तरह से आप 3 वर्ड्स का BAD BAD बैट. FAD FAD फैड. LAD LAD लैड. इसी तरह से नेक्स्ट आप रीड करेंगे. नेक्स्ट आपको मैंने AT और ट ये तो करवा दी. AT एट. इसी तरह से आपने ऊपर भी रीड किया. A वंस अगेन BAT बैट. HAT HAT. तो क्या बना? हैट. HAT हैट. नेक्स्ट है AN. क्या बना? न एन. तो नेक्स्ट इसका 3 वर्ड्स BAN BAN बैन. CAN. क्या बना? CAN कैन. FAN फैन. FAN फैन. MAN. क्या बना? MAN मैन. इसी तरह से नेक्स्ट है ATE AT एट. और नेक्स्ट क्या बना इसके साथ? E. ये भी वॉल्स में है, लेकिन जब 2 वॉल्स आ जाए तो फर्स्ट वॉल का ही साउंड इसमें यूज़ करेंगे. ओके, DATE. क्या बना? डेट. FATE. क्या बना? फैट. GATA. तो क्या बना? गेट.
GATE गेट। HATE क्या बना हेट, HATE हेट। LATE क्या बना LATE लेट। ओके, इस तरह से आप पूरा पेज जो है इसको रीड एंड लर्न भी करेंगे। ओके, थैंक यू, हैव ए नाइस डे।